अस्सलामुअलैकुम। जुल्हज्जा के चांद के बारे में पिछली अपडेट में आगाह कर चुका हूँ। ये भी बताया था कि ईद के दिनों में एक सिलसिला पाकिस्तान के शुमाली इलाकों को मुतासिर करता नज़र आ रहा है, लेकिन मुल्क के जनूबी हिस्से में किसी खातिर खा बारिश का इम्कान ईद के दिनों में नहीं है। 6 से 9 जून के दरमियान ईद उल अज़हा की छुट्टियाँ होंगी, तो इस दौरानिए में एक मोतदिल शिद्दत का मगरबी निज़ाम पाकिस्तान के शुमाली इलाकों के करीब से गुजरेगा, जिसके असरात से शुमाली इलाकों में अच्छी बारिशों के इम्कानात मौजूद हैं और यहाँ पर मौसम काफ़ी खुशगवार बना रहेगा। जनूबी पंजाब में कोह सुलेमान पर होने वाली डेवलपमेंट आंधी और कहीं कहीं बारिश का सबब बन सकती है, लेकिन इस सिलसिले की ज़्यादा जो शिद्दत होगी वो शुमाली इलाकों में रहेगी। अभी तो फ़िलहाल मॉडल जो है वो लॉन्ग रेंज फोरकास्ट में जनूबी पंजाब, शुमाली बलूचिस्तान के इलाकों तक बारिशों की पेश गोई कर रहा है, मगर इस दौरानिए में ईरान पर हाई प्रेशर मौजूद होगा, तो ज़्यादातर जो हवाएँ रहेंगी वो यहाँ पर खुश्क रहेंगी, जिसके सबब से यहाँ पर जनूबी पंजाब के इलाकों में ईद के दिनों में वसी पैमाने पर फ़िलहाल मुझे बारिशों के इम्कानात दिखाई नहीं दे रहे। अलबत्ता शुमाली पंजाब, खित्ता पोठवार, वस्ती और शुमाली पख्तूनख्वा, गिलगित बल्तिस्तान, कश्मीर के इलाकों में ईद के दिनों में बारिश के इम्कानात मौजूद हैं, जिस बारे आपको वक्तन फ़वक्तन आगाह करते रहेंगे। लाइटनिंग रडार पर नज़र डालें तो पाकिस्तान के मगरबी और शुमाली इलाकों में वसी पैमाने पर गरज चमक के बादल तश्कील पाए हैं। सूबाई दारुल हुकूमत पेशावर में खैबर पख्तूनख्वा के अक्सर मकामात पर गरज चमक के बादलों के साथ बारिश हुई है, लेकिन पेशावर के कई इलाकों में 150 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से ज़्यादा शदीद हवाएं चलने की इतलात भी मौसूल हुई हैं, जिससे जानी और माली नुकसान की इतला भी मिली है। अभी भी पख्तूनख्वा के कई इलाके जो कि पंजाब बॉर्डर के करीब हैं, यहाँ पर गरज चमक के बादल मौजूद हैं, जो कि कई मकामात पर तेज़ से शदीद आंधी और गरज चमक के साथ बारिश और यालाबारी का सबब बन रहे हैं। यही बादल मगरबी पंजाब में दाखिल हो रहे हैं, तो मगरबी पंजाब के भी कई मकामात पर आंधी और गरज चमक के साथ बारिश का सबब बनेंगे। इस वक्त आप ये वीडियो देखें, हो सकता है उस वक्त रावलपिंडी, इस्लामाबाद, अटक, मियांवाली के इलाकों में बादल पहुंच चुके हों या बारिश का सबब भी बन चुके हैं। उसके अलावा लिया और आसपास के इलाकों में भी बादल पहुंच रहे हैं, जो कि आंधी के साथ बारिश का सबब बन सकते हैं। सांगढ़ के आसपास के इलाकों में यहाँ पर गरज चमक के बादल देखने को मिल रहे हैं, जबकि मगरबी सिंध में कोई कीरथर पर होने वाली डेवलपमेंट असरअंदाज हो रही थी, जिसके बादल मगरबी सिंध में दाखिल हो चुके थे। जैकबाबाद और आसपास के इलाकों में जो आंधी के साथ बारिश का सबब बन सकते हैं। इसके अलावा आप देख सकते हैं कि जनूबी बलूचिस्तान के इलाकों में भी बाज़ मकामात पर गरज चमक के बादल मौजूद हैं, जो बारिश का सबब बने हैं। अगर हम सेटेलाइट तस्वीर को देखें तो सेटेलाइट तस्वीर में भी देखा जा सकता है कि पंजाब के अभी फ़िलहाल ज़्यादातर मकामात पर मतला साफ़ है। कल आपको बताया था कि एक हाई प्रेशर जैसी सूरत हाल मौजूद है, उसके आसार अभी भी यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं। अगर ये हाई प्रेशर अगले 6 घंटों के दौरान अपने अख्ताम को नहीं पहुँचता, वैसे तवक्का है कि ये अपने अख्ताम को पहुँचेगा, यहाँ पर हालात साजगार हो जाएंगे। अगर बिलफर्ज ये हाई प्रेशर अपने अख्ताम को नहीं पहुँचता, तो लाहौर, कसूर और आसपास के इलाकों में आंधी चलने का इम्कान तो होगा, लेकिन इन इलाकों में बारिश का इम्कान फ़िलहाल कम हो जाएगा। अगर यहाँ पर बलूचिस्तान के इलाकों की बात की जाए तो यहाँ पर बादल मौजूद हैं और कुछ मुख्तलिफ मकामात पर बारिश का सिलसिला जारी है, जबकि सिंध के इलाकों में ये बादल दाखिल हो रहे थे। इसके अलावा आप यहाँ पर शुमाली इलाकों में वसी पैमाने पर फैले हुए बादल देख सकते हैं। मौसमी सिस्टमों पर नज़र डालें तो मगरबी निज़ाम पाकिस्तान के जो मगरबी इलाके जाते हैं, अफ़गानिस्तान, ईरान और मुल्का इलाकों में अभी भी यहाँ पर जो है ये मौजूद है, और ये ऐसे ही आगे हरकत करेगा। जैसे ये आगे शुमाल की तरफ पहुँचेगा, इसके असरात तवक्का है कि 31 मई तक मुल्क के इन शुमाली इलाकों में देखने को मिलते रहेंगे। एक और मगरबी निज़ाम सीरिया और इराक़ के मुल्का इलाकों पर मौजूद है। ये तवक्का है कि ये मगरबी निज़ाम जो असरअंदाज होगा ये 1 से 4-5 जून के दरमियान असरअंदाज होगा। इससे भी मुल्क के शुमाली इलाकों में बारिशें होंगी। आपको आगाह किया हुआ है कि अभी यहाँ पर जो है वो आने वाले दिनों के दौरान, यानी 28 मई के बाद 29 मई से यहाँ पर ये जितने ज़्यादा इलाके हैं, यहाँ पर ज़्यादातर जो हवाएँ हैं वो मगरब की आ जाएंगी, खुश्क हवाएँ होंगी। इसलिए जो वस्ती और जनूबी इलाके जाते हैं, इन इलाकों में जून के इब्तदाई 15 दिनों के दौरान कोई खातिर खा मौसमी हलचल होने की तवक्का नहीं है। अब यहाँ पर सर्कुलेशन पर नज़र डालें तो एक सर्कुलेशन यहाँ पर जो है वो सिंध और राजस्थान के मुल्का इलाकों पर मौजूद है, जिसके असरात से जो मशरकी सिंध के इलाके हैं यहाँ पर बादल बनने का सिलसिला शुरू हो चुका है।
एक सर्कुलेशन यहाँ पर जो है वो बहिर अरब के इलाकों पर देखने को मिल रहा है। इन दोनों के दरमियान एक ट्रफ जैसी सूरत हाल भी मौजूद है, मतलब कि यहाँ पर नमी शेयर हो रही है, जिसके सबब यहाँ पर इंतहाई जनूब मशरकी सिंध के इलाकों में भी बादल बनने के इम्कानात मौजूद होंगे, जिसमें थर के इलाके काबिल ज़िक्र हैं जो गरज चमक के साथ कहीं कहीं बारिश का सबब बन सकते हैं। एक सर्कुलेशन अभी भी यहाँ पर जो है वो भारत के जो मशरकी इलाके जाते हैं यहाँ पर मौजूद है, जबकि एक लो प्रेशर जो है वो यहाँ पर खलीज बंगाल में तश्कील पा चुका है। यह सर्कुलेशन के साथ मर्ज होने के इम्कानात मौजूद हैं, जिसके बाद ये वेल मार्क लो प्रेशर डीप डिप्रेशन की हालत में जाकर ये भारत के शुमाल मशरकी इलाकों के साथ साथ बांग्लादेश के इलाकों में शदीद मौसमी हालात का सबब बनेगा और यहाँ पर भी मुंबई जैसी सूरत हाल देखने को मिलेगी। जबकि मुंबई के इलाकों में मैं आपको पहले आगाह कर चुका था कि यहाँ पर जो जितने भी ये जनूबी इलाके हैं यहाँ पर शदीद सैलाबी बारिशें होने के इम्कानात मौजूद हैं, उसकी वजूहात भी बताई थी। इसे तफसील से हम ज़्यादा बात नहीं करते, लेकिन मुख्तसर तौर पर बताने का मकसद यही होता है कि आपको खित्ते में मौजूद मौसमी सिस्टमों के असरात का पता चलता रहे। अगर हम यहाँ पर बात करें ITCZ की, तो ITCZ जो है वो इस वक्त यमन ओमान के जो वस्ती इलाके हैं यहाँ से होकर भारत के इलाकों को मुतासर करते हुए बांग्लादेश से होकर आगे की तरफ बढ़ रही है। ये मज़ीद ऊपर की तरफ इसके बढ़ने के इम्कानात हैं। तवक्का है कि जून के पहले 15 दिनों के दौरान ये अपनी नॉर्मल पोजीशन पर पहुँच जाएगी। अगर आप मगरबी जेट की बात करें तो मगरबी जेट जो हैं वो इस वक्त जो है जॉर्डन, कुवैत और यहाँ पर पाकिस्तान के जो जनूबी इलाका जाते हैं यहाँ से होकर आगे की तरफ बढ़ रही हैं। आपको आगाह किया है कि अभी भी यहाँ पर जो इलाके हैं यहाँ पर हाई प्रेशर की सूरत हाल जो है वो देखने को मिल रही है। अगर ये हाई प्रेशर अगले 6 घंटों के दौरान मतलब रात तक अपने अख्ताम को नहीं पहुँचता तो यहाँ पर बादल ज़रूर देखने को मिलेंगे, लेकिन बारिश का इम्कान यहाँ पर नहीं होगा। यहाँ पर ये हाई प्रेशर फिर 29 मई को अख्ताम को पहुँचेगा, तो 29, 30, 31 मई को फिर तवक्का की जा सकती है कि लाहौर, नारोवाल, सियालकोट, गुजरांवाला, गुजरात, हाफिजाबाद के इलाकों में बादलों की तश्कील हो और बारिश देखने को मिले। इन तमाम तर मौसमी सिस्टमों के ज़ेरे असर शाम रात के दौरान क्या मौसमी सूरत हाल रहेगी, इस पर बात करते हैं। तो बलूचिस्तान से आगाज़ करते हैं। बलूचिस्तान के जो ज़्यादातर मगरबी इलाके जाते हैं इन इलाकों में तो किसी खातिर खा बारिश की तवक्का नहीं है। अलबत्ता यहाँ पर पंजगूर, तुरबत, अवरान, खारान, बेला, लसबेला, झल मगसी के इलाके शामिल हैं। यहाँ पर बादल मौजूद हैं जो फ़िलहाल रात के पहले पहर तक बारिश का सबब बनेंगे और इसके बाद फिर यहाँ पर जो है वो 28 मई को भी बादल बनने, बारिश के इम्कानात महदूद इलाकों में मौजूद रहेंगे। ये बादल सिंध में दाखिल होंगे तो जैकबाबाद, पन्नुआकिल, ढरकी, इसके अलावा बात की जाए यहाँ पर जामशोरो, सहवन, दादू, जोही, वही पांदी के इलाके शामिल हैं। नवाबशाह, सखर, मीरपुर खास, सांगड़, उमरकोट, इस्लामकोट, नंगर पारकर, कोटरी, मटियारी के इलाके शामिल हैं। यहाँ पर भी बादलों की तश्कील होगी और इनका असर लाड़काना, सखर, घोटकी के इलाके शामिल हैं। यहाँ पर भी देखने को मिलेगा। आंधी के इम्कानात मौजूद रहेंगे। जहाँ तक बादल ताकतवर रहे वहाँ पर बारिश का सबब बन सकते हैं। बाकी साहली इलाकों में यहाँ पर आपको बादल ज़रूर देखने को मिलेंगे शाम रात से सुबह तक। अगर इन बादलों में कुछ शिद्दत रही तो हल्की फुल्की फवार का सबब कराची समेत साहली इलाकों में बन सकते हैं, लेकिन किसी खातिर खा बारिश का इम्कान नहीं है। पंजाब की बात की जाए तो पंजाब के मगरबी और शुमाल मगरबी इलाकों में तो बादल पहुँच चुके हैं जो बाज़ मकामात पर आंधी के साथ बारिश का सबब बन रहे हैं। ये बादल ज़्यादातर जो है वो शुमाल मशरक़ की तरफ हरकत कर रहे हैं। आपको आगाह किया है कि यहाँ पर जो है वो अभी भी हाई प्रेशर जैसी सूरत हाल है, तो ये बादल जैसे जैसे आगे बढ़ेंगे इनकी शिद्दत कम हो सकती है। अगर जो है हम बात करें रावलपिंडी, इस्लामाबाद, मरी, अटक, चकवाल, सरगोधा, मियाँ वाली, जंड, कुंडियाँ, कालाबाग के इलाके शामिल हैं। इसके अलावा खुशाब, नूरपुर, थल, सरगोधा, चकवाल के इलाके शामिल हैं। भक्खर, दुल्लेवाला, कलूर कोट, इसके अलावा लिया, फतेहपुर, चौक आज़म, डेरा गाजी खान, कोट अद्दू, खानेवाल, मियाँ चन्नू, चीचा वतनी, बहावल नगर। इसके अलावा बात की जाए यहाँ पर मुल्तान, मुजफ्फरगढ़, विहाड़ी, लोधरा, रहीम यार खान, राजनपुर के इलाके शामिल हैं। यहाँ पर भी रात तक बादलों का जो है फैलाव होगा जो बाज़ मकामात पर आंधी के साथ बारिश का सबब बन सकते हैं। पख्तूनख्वा के कई इलाकों में बारिश रिकॉर्ड हो चुकी है। मज़ीद यहाँ पर 28, 29 और 30 मई के दौरान भी बादल बनने, बारिश के इम्कानात मौजूद रहेंगे। हरीपुर, सवाबी, मानसहरा, मिंगोरा, सवात, कलाम, इसके अलावा एबटाबाद, नथिया गली के इलाके शामिल
वाले इलाकों में बारिश रिकॉर्ड हो चुकी है, जो बाज़ मकामात पर मूसलाधार बारिश भी इस सूरत में देखने को मिली और तेज़ से शदीद आंधी के सबब से यहाँ पर जानी और माली नुकसान की इतलात भी मौसूल हुई हैं। इसके अलावा डेरा इस्माइल खान, करक, वजीरिस्तान, टांक, बन्नू, हंगू, लक्की मरवत के इलाकों में भी बादल बनने, बारिश और आंधी के इम्कानात मौजूद रहेंगे। गिलगित के इलाकों से भी बारिश की इतलात मौसूल हुई हैं। गिलगित कश्मीर के भी बाज़ मकामात पर ज़बरदस्त बारिश का इम्कान मौजूद है। वादी नीलम, इसके अलावा बांदीपुरा, कपवाड़ा, अनंतनाग, श्रीनगर, हवेली, कोटली, इन इलाकों में भी बारिश के इम्कानात मौजूद रहेंगे। क्योंकि हाई प्रेशर का असर है तो जनूब मशरकी जो कश्मीर के इलाके होंगे, इन इलाकों में जो है वो बारिश की शिद्दत कम रह सकती है। यहाँ पर हो सकता है कि हाई प्रेशर के सबब से जो बादल हैं वो यहाँ पर आकर कमज़ोर हो जाएं, आंधी ज़रूर देखने को मिलेगी। लेकिन अभी फ़िलहाल अगर ये हाई प्रेशर रात में ख़त्म हो जाता है तो फिर तवक्का की जा सकती है कि देर रात से कल के दौरान यहाँ पर बाज़ मकामात पर बारिश देखने को मिल जाए। इस तरह गुजरात, खारियाँ और आसपास के इलाकों में भी यही इम्कानात रहेंगे। जाते जाते यहाँ पर अगर MGO वेव पर नज़र डालें तो अभी भी MGO वेव को आप देख सकते हैं कि ये फेज़ 5 पर मौजूद है। उसके ज़्यादातर जो पल्स हैं वो यहीं पर ही अटके हुए हैं। अगर ये यहीं पर मई के अख्ताम पर और जून के इब्तदाई दिनों के दौरान रहती है तो फिर तवक्का की जा सकती है कि जून के पहले 15 दिनों के दौरान जो मानसून है उसकी पेशकदमी रुक जाएगी और पहले 15 से 20 दिनों के दौरान मानसून जहां तक ये जून की 1 तक पहुंच जाएगा उसके बाद इसके आगे बढ़ने के इम्कानात नहीं होंगे। इसकी वजूहात मैं पहले कई बार आगाह कर चुका हूं। मुख्तसर बताता चलूं कि मगरिब से आने वाली खुश्क हवाएं यहाँ पर होंगी, इसलिए मानसून के आगे बढ़ने को ये रोक देंगे। अगर MGO वेव आगे बढ़ती है तो फिर तवक्का की जा सकती है कि 15 जून या फिर 20 जून के बाद मानसून अपनी पेशकदमी आगे बढ़ाए। तवक्का थी कि जो खुश्क हवाएं हैं वो 15 जून से पहले पहले अख्ताम को पहुंच जाएंगे, उसके बाद ये मानसून फिर तेज़ी से बढ़ेगा। अभी जो हालात आज की अब तक की सूरत हाल को देखकर पैदा होते नज़र आ रहे हैं वो यही हैं कि मानसून कम अज़ कम 20 जून तक जो है वो अपने पेशकदमी को रोक सकता है। उसके बाद ये आगे तेज़ी के साथ बढ़ता नज़र आ सकता है। जून के आखिरी दिनों में पाकिस्तान में इसका ऑनसेट होने के इम्कानात मौजूद हैं, जिस बारे आपको वक्तन फ़वक्तन आगाह किया जाता रहेगा। हमारे यहाँ वैसे मानसून की जो बारिशें हैं वो जुलाई के दौरान ही देखने को मिलती हैं। अभी फ़िलहाल कराची समेत जो सिंध के इलाके हैं यहाँ पर भी जून के पहले 15 दिनों के दौरान कोई खातिर ख़ास सिलसिला असरअंदाज होता नज़र नहीं आ रहा।